हेलो स्टूडेंट्स, हम पढ़ेंगे आपकी पाठ्य पुस्तक बसंत भाग 3 पाठ 1 वह चिड़िया जो कविता, जिसके रचयिता हैं केदारनाथ अग्रवाल जी। केदारनाथ अग्रवाल जी का जन्म बांदा जिले के कमासिन गांव में 1 अप्रैल 1911 को हुआ था। तो बच्चों, प्रस्तुत कविता में नीले पंखों वाली छोटी सी चिड़िया की मन की भावनाओं को कवि ने दर्शाया है। तो बच्चों, अब हम करते हैं कविता पाठ। वह चिड़िया जो चोंच मार कर दूध भरे जुंडी के दाने रुचि से रस से खा लेती है, वह छोटी संतोषी चिड़िया। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े बन बाबा की खातिर रस उड़ेल कर गा लेती है, वह छोटी मुँह बोली चिड़िया। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे बिजन से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है, वह छोटी गर्वीली चिड़िया। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। तो बच्चों, वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे जुंडी के दाने रुचि से रस से खा लेती है, वह छोटी संतोषी चिड़िया। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। दूध भरे यानी कच्चे अधपके दाने, जुंडी गेहूँ जौ व बाजरे की बालियाँ, रुचि से आनंद पूर्वक, रस से यानी रस ले लेकर स्वादपूर्वक, संतोषी संतोष वाली। तो बच्चों, कवि कहते हैं कि चिड़िया को जुंडी अर्थात गेहूँ व जौ और बाजरे की बालियाँ खाने में बहुत आनंद प्राप्त होता है, यानी अच्छी लगती हैं। वह उन्हें रुचि के साथ बड़े प्रेम से रस ले लेकर खाती है। नीले पंखों वाली छोटी व अनाज के दाने खाकर संतोष प्राप्त करने वाली चिड़िया का कहना है कि उसे अपने खाद्य यानी भोजन से, अनाज के दाने से बहुत प्यार है और वो उसे बहुत प्रिय लगते हैं। वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उड़ेल कर गा लेती है, वह छोटी मुँह बोली चिड़िया। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। बूढ़े यानी पुराने की खातिर के लिए रस उड़ेलना, आनंदित करना, मुँह बोली प्यारी सी। विजन निर्जन स्थान अर्थात जहाँ कोई नहीं रहता हो, जंगल। इन पंक्तियों में कवि का कहना है कि चिड़िया अपने मधुर कंठ से बूढ़े जंगल बाबा के लिए रसीले गीत गाती है। वह छोटी सी प्यारी सी व नीले पंखों वाली चिड़िया जंगल से बहुत प्रेम करती है। वह चिड़िया जो चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोलकर जल का मोती ले जाती है, वह छोटी गर्वीली चिड़िया। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। चढ़ी नदी यानी ऐसी नदी जिसमें खूब पानी हो या जिसमें बाढ़ आई हुई हो। तो बच्चों, दिल टटोलना, दिल की बात जानना, जल का मोती, जल की बूंद या कण, गर्वीली यानी अभिमानी। इन पंक्तियों में कवि का कहना है कि यह चिड़िया नदी का जल यों ही नहीं ग्रहण करती, बल्कि उफनती नदी में चोंच मारकर उसका हृदय टटोलती है, अर्थात उसकी इच्छा जानकर ही अपनी चोंच से जल रूपी मोती ग्रहण करती है, बिना अनुमति के नहीं करती। वह नीले पंखों वाली चिड़िया बहुत गर्वीली है और उसे नदी से बहुत प्रेम है। थैंक यू।